तरफ से। तो जैसे ही आप दबाओगे तो इसके लॉक खुल जाएंगे, ज़्यादा नहीं कैड़ा करना तो ये टूट जाएगा। देखिए जैसे यहाँ पे खुल चुका है, देखिए खुल गया, ठीक है ना। अरे मुड़ा भी नहीं है, स्पीकर बिल्कुल सेट है। इसको ऊपर की तरह करके ज़रा यहाँ से बाहर निकालेंगे, ठीक है। इतना करने के बाद इसको स्पीकर को यहाँ चेक करेंगे। स्पीकर को भी ऐसे चेक करना है, इसके जो दोनों सिरे हैं उन पे लगा के देखना है, टर्मिनल पे दोनों सिरों पे, ए और बी पे। तो देखिए बीप साउंड आ रहा है, इसका मतलब स्पीकर ठीक है, वायर में ही कहीं समस्या है। तो पहले कौन सी, पहले रेड वायर या गोल्डन वायर कोई सी चेक कर लो। पहले गोल्डन करते हैं, वहाँ से वहाँ तक। देखिए गोल्डन में आ रहा है, रेड देखते हैं। देखिए रेड वायर में हमें रीडिंग नहीं बोल रही है। देखिए रेड वायर में साफ साफ लगा देता हूँ, ठीक है, लगा दी। अब यहाँ पे दोबारा से रेड वायर में रीडिंग नहीं